पंजाब बोर्ड में पढ़ता है दीजी दीजी। प्लस वन में आपके पास आ जाए तो कई बार वो पढ़ाई में कुछ कमजोरी भी होते क्योंकि पंजाब बोर्ड और सी बी एस ई का टोटली डिफरेंट है तो ऐसे बच्चों के लिए आप कुछ एक्स्ट्रा क्लासेस का भी अरेंज करते हो वेरी गुड कुछ नहीं है एजुकेशन जिसके पास है किसी भी बोर्ड से है वो बच्चा तो ट्रेंड चल रहा है कि पंजाब से विदेश जाते हैं प्लस टू करके तो आपके स्कूल में कोई ऐसी चल्टज़ है कि बच्चों को प्लस टू के बाद अगर कोई कैनेडा या यू एस ए या ऑस्ट्रेलिया कहीं पे भी मतलब स्टडी करना जाता है तो वहाँ की कोई यूनिवर्सिटी के साथ टाइप या कुछ ऐसा कि बच्चों को उस हिसाब से पढ़ाई आगे दिक्कत ना आए मेरा बच्चा अगर कहीं भी पूरे पैन ग्लोबली जाना चाहता है तो कहीं एजेंट के पास जाने की जरूरत नहीं, नहीं।, नहीं।, नहीं। स्कूल में वो ये सकता यूनिवर्सिटी के बच्चों के लिए स्पोर्ट्स का क्या क्या अरेंजमेंट आपने कौन कौन सी गेम चलती है स्पोर्ट्स में हॉर्स स्पोर्ट राइडिंग ओके।

ਹਰ ਇੱਕ ਮਾਪਾ-ਮਾਪ ਦਾ ਇੱਕ ਸੁਪਨਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵਧੀਆ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਕਰਵਾਈਏ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਦੇ ਇੱਕ ਅੱਛੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਲਿਖਾਈ ਹੋ ਸਕੇ ਇੱਕ ਉਹਦਾ ਅੱਛਾ ਭਵਿੱਖ ਬਣ ਸਕੇ ਤਾਂ ਜੋ ਉਹ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਪਲਬਧੀਆਂ ਆ ਉਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕੇ ਤੇ ਇਸੇ ਹੀ ਚੱਲਦੇ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਖਾਣ ਲੈ ਆਏ ਆ ਸਕੂਲ ਸੈਫਰਨ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਫਗਵਾੜਾ ਦੇ ਥੋਥਣਾ ਰੋਡ ਤੇ ਸਥਿਤ ਆ ਤੇ ਉਹ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਆ ਤੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟਾਫ ਆ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਮੈਡਮ ਹੈ ਮੈਡਮ ਸੰਦੀਪਾ ਸੂਤ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਜਵਲ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਦੇ ਲਈ ਅੱਗੇ ਲਿਆਂਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵੱਲ ਕੀ ਸਿਸਟਮ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਕੀ ਸਟਰਕਚਰ ਆ ਕੀ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਜੋੜਦੇ ਆ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਦੀ ਕੀ ਪ੍ਰੇਰਣਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਸੈਫਰਨ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ ਦੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਮੈਡਮ ਸੰਦੀਪਾ ਸੂਤ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਆਓ ਆਪਾਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਸਕੂਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਆਂ ਪੂਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਸੋ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਦੇ ਮਾਪੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਚੰਗੇ ਪੋਬਲ ਸਕੂਲ ਲੈ ਆਈਏ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਸੈਫਰਨ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸੰਦੀਪਾ ਸੂਜੀ ਜੋ ਕਿ ਸਕੂਲ ਦੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਨੇ ਆ ਸੰਦੀਪਾ ਸੂਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ 'ਚ ਸੋ ਮੈਡਮ ਜੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਸਟਾਰਟ ਕਰੀਏ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਅੱਜਕੱਲ ਹਰ ਇੱਕ ਮਾਪੇ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅੱਛੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜਾਵਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਅੱਛੀ ਸਟੱਡੀ ਮਿਲੇ ਜੀ ਨੋ ਡਾਊਟ ਤੁਹਾਡਾ ਬਿਲਡਿੰਗ ਸਟਰਕਚਰ ਦੇ उसी से प्रेरित है कोशिश यही जा की जो बच्चा स्कूल में आए वो यहाँ से उसकी पहचान अलग हो अलग चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में हो चाहे वो स्पोर्ट्स में हो चाहे वो और ऑन डेवलपमेंट हो बच्चा खड़ा सोसाइटी में चमकेगी जी मैं कहीं ना कहीं का रिप्रेजेंटेटिव और मैंने इस स्कूल को मैं बिलोंग करता हूँ और हर बच्चा हमारे स्कूल में जो आता है हम उसको स्पेशल फील कराते हैं हमारा जो कॉरिकुलम है सो डिवर्सिफाइड की बच्चे के ऊपर प्रेशर हम नहीं देते नहीं देते नॉर्मल कई स्कूल्स की अप्रोच है कि इट शुड बी अ स्पेसिफिकली एजुकेशन सेंटर है स्पोर्ट्स सेंटर है कॉम्बिनेशन हमारा कॉम्बिनेशन है बच्चा पढ़ेगा भी खेलेगा इंटरनेशनली खेले जो कुछ हो रहा है मतलब तो पूरी दुनिया में बहुत कुछ हो रहा है अगर हम बैठे हैं फगवाड़ा में बैठे हैं ये एरिया छोटे हैं यहाँ पे उतनी की सोच है हमने अपने स्कूल को ग्लोबली बहुत यूनिवर्सिटीज से बहुत तो सारे कॉलेज से जोड़ा हुआ है तो हमें पता चलता है टाइम एंड है कि वर्ल्ड की क्या रीच है अगर मैं बात करूं जैसे अभी लेटेस्ट एजुकेशन सिस्टम की बात करें ये चीज मैंने यहाँ से चार पांच साल पहले देखी थी फॉरेन यूनिवर्सिटीज की फिजिक्स के साथ बच्चा म्यूजिक पढ़ रहे हैं केमिस्ट्री के पास सात बच्चा इकोनॉमिक्स पढ़ रहा है कहीं ना कहीं हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने अभी ये सिस्टम को चेंज किया ग्लोबली एक ही नॉलेज है क्योंकि एक physics, एक फिजिक्स डिफिकल्ट सब्जेक्ट पढ़ रहा बच्चा साथ में म्यूजिक कर रहा है तो वो कॉम्बिनेशन जब है तो उसी हिसाब से हमने कॉरिकुलम बनाया कि हर बच्चा लाइफ भी पढ़े जो हाँ उसका एम है उसको भी लेके पर कहीं ना कहीं स्कूल में हमने एक ग्लोबली एजुकेशन वोकेशनल सेंटर भी बनाया क्योंकि बहुत सारे स्कूल पढ़ाई करा रहे हैं बच्चों को, पता क्या क्या को, पता जी, जी। को तो नहीं, नहीं। को पता मैंने क्या करना है पेरेंट्स को एक जैसे मैम देखा जाता है कि आमतौर कि बच्चे ना जब स्कूल जाते हैं तो पढ़ाई का बोझ जैसे मतलब प्रेशराइज कह लीजिए कि हाँ भाई स्कूल गया स्कूल के बाद ट्यूशन चला गया ट्यूशन के बाद फिर आगे वो किताबें इवन की बच्चों के साथ साथ उनकी मम्मिया भी प्रेशर में हो जाता पूरा घर पड़ रहा होता है तो ऐसा कुछ सिस्टम है आपके यहाँ बच्चे को yaanke, matlab, aur, प्रेशर कम लगे और पढ़ाई भी पूरी हो बिल देखिए जो कहता है जो सीबीएसई कहती है वो कहती है कि जब हमने एक सेट सिस्टम्स बना दिए कितने घंटे पढ़ना चाहिए कितने घंटे उसकी रिविजन का टाइम है और कैसे एग्जाम्स को मीट करना है तो हम कहीं ना कहीं बच्चे को ट्रेन करते हैं हाउ टू स्टडी स्टडी कैसे पढ़ना है कैसे तैयारी करनी है कैसे एग्जाम में एग्जाम जिस बच्चे को इस चीज की प्रैक्टिस होगी देखो चैप्टर्स उतने हैं सबने पढ़ने हैं राइट पढ़। तो हम ये नहीं कह सकते हम वहाँ पे कॉरिकुलम कट कर देंगे नहीं क्योंकि बच्चों ने बोर्ड में

मारपीट भी पूरी होती थी कि बच्चों की दिल्कल, दिल्कल, वो जैसे पंजाबी में हम वर्ड यूज करें कि घोटा हाँ, डाल के ना तो आपने उसके लिए क्या प्रबंध किए हुए कि मतलब बच्चों के साथ टीचर्स का व्यवहार कैसा है आ, ऐसा है जी जैसे को युग बदल रहा है शिक्षा प्रणाली बदल रही है वैसे ही कहीं ना कहीं हमारे ऊपर ये, ये मापदंड पुराना टाइम ऐसे होता था कि जब तक टीचर दो थप्पड़ ना लगाए क्लास में वो माहौल <laughs> माहौल नहीं, नहीं, नहीं बनता था ठीक है पर अभी वो टाइम चला गया है चला आज गया। की डेट में कॉर्पोरल पनिशमेंट फिजिकल मारना स्ट्रिक्टली बहन स्ट्रिक्ट हमारे स्कूल में मतलब मैं कोशिश करती हूँ कि किसी बच्चे को कोई फिजिकल छोड़ के इमोशनली भी हर्ट ना हर्ट ना किया जाए की कि बच्चे बहुत कीमती है वो हाँ। जमाना था पांच पांच छह छह बच्चे होते थे पेरेंट्स के आजकल तो, हाँ। एक या दो बच्चे हैं हाँ। तो पेरेंट्स का भी कहीं ना कहीं वो कहते हैं उनका भी स्पिरिट वैसी है की मेरे बच्चे को कुछ कहााना कहा ना जाए और बच्चे भी इतने सेंसिटिव है कि उनको अगर कुछ कह दिया जाए तो फील कर बहुत ज्यादा फील कर बहुत ज्यादा फील तो ऐसे में बच्चों को काउंसलिंग करके उनकी गलती को समझा के कि ये गलती हुई है उसको कैसे सुधारा जा सकता है रिटर्न अपोलॉजी कॉल लिख के एक लेटर okay. हाँ, लिखिए है मेरे गलती मैंने गलती और किया। अगर किसी क्लास फेलो को मार दिया तो उसको कम्प्रोमाइज करा के दोनों से अपोलॉजीज करवा के अगर बहुत ही बच्चा स्टर्बन है तो फिर कई बार होता है कि चलो दो दिन के उसको घर बैठाओ

पंजाब बोर्ड में पढ़ता है जी जी। प्लस वन में आपके पास आ जाए तो कई बार वो पढ़ाई में कुछ कमजोरी भी होती है क्योंकि पंजाब बोर्ड और सीबीएसई का टोटली डिफरेंट है तो ऐसे बच्चों के लिए आप कुछ एक्स्ट्रा क्लासेस का भी अरेंज करते हो जब मतलब कि कई बार क्या होता है कि जो आपके स्कूल का ऑलरेडी बच्चा पढ़ रहा है जी। उसको तो नॉलेज है सीबीएसई की तो वो बच्चे जो कमजोर होते हैं उनके पढ़ाई के लिए आप कैसे देखिए ऐसा तो है जिस एरिया में बैठे हैं यहाँ बहुत सारे बच्चे ग्लोबली भी आते हैं बच्चे yes. तो कनाडा से भी आता है, से से बच्चा आ जाता है जर्मनी से बच्चे आते हैं तो इवन मेरे एरिया कुछ तो पंजाबी स्कूल एजुकेशन बोर्ड के बच्चे वो भी आते वो भी आते हैं तो हमने क्या किया सी देखो एस सीबीएसई प्लस पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड का जो बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ एग्जाम है जो कंटेंट है वो मिलता जुलता है मिलता जुलता ठीक है ना उसमें हम बहुत आगे हैं वो ऐसा कुछ नहीं ऐसा कुछ नहीं आती है लैंग्वेज लैंग्वेज राइट तो उसके लिए हमने स्पेशल क्लासेस रखी हुई हैं जी बैक्स रखे हुए हैं उन बच्चों के लिए उन बच्चों को हमने यहाँ तक आप स्कूल आ जाइए अगर फ्री है ओके। okay. इवन मेरे पास बोर्डिंग फैसिलिटी है मेरा स्कूल जो है वो बोर्डिंग है ओके। okay. तो मेरे पास बहुत सारे बच्चे ऐसे जो बोर्डिंग में आते हैं टाइम एंड अगेन मेरा अगला सवाल यही होना था कि जैसे आपने बताया कि बाहर से भी आते हैं तो फिर रहने का जो बच्चा वीक है पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड से आया तो मेरी कोशिश रहती है पेरेंट्स को बोला जाता है छह महीने यही छोड़ दीजिए जी तो so, ऐसे में आपको पर्सनल टच भी दिया जाता है बच्चे पे काम भी होता काम भी हो जाता है ट्रस्ट में so, जो बच्चा पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड से आया था प्लस वन में और हमारे स्कूल में थर्ड सेकंड पोजीशन तक वो बोर्ड में पहुंचा है मतलब डिस्ट्रिक्ट पोजिशन बच्चे देखे तो ऐसा कुछ नहीं है एजुकेशन जिसके पास है किसी भी बोर्ड से है वो बच्चा वो उसको हम कंबाइन करके चैनल ले करें जैसे मेरा अगला सवाल यही होना था कि बोर्डिंग की क्या फैसिलिटी है क्योंकि आपने बताया कि विदेश से क्योंकि जो विदेश में बच्चा सेटल है उसके पेरेंट्स तो यहाँ पे होंगे तो बोर्डिंग में आप बच्चों को कैसे फैसिलिटीज प्रोवाइड करते देखिए तो बोर्डिंग स्कूल है हमने कुछ साल पहले शुरू किया था क्योंकि एरिया डिमांड है कुछ पेरेंट्स है जो कहते हैं हमने कुछ टाइम के लिए फॉरन जाना है एक बच्चा पढ़ रहा होता है तो आप बच्चे को ले जा नहीं सकते ले जाते उन्होंने कोशिश यही यही रुक जाए बोर्डिंग स्कूल जहाँ पे बच्चे होम अवे फ्रॉम होम है पर जो उनका माहौल है वो बोर्डिंग जैसा नहीं, नहीं है जैसा है है मतलब बच्चों को घर घर वाला माहौल एक रूम है, उसमें तीन बच्चे हैं उनकी जो पेंट्रीज है फूड क्वालिटी बहुत अच्छी, है।, बहुत अच्छी है।, है फिर उनको बहुत सारे जैसे संस्कृत संस्कारों से जोड़ा हुआ है हु गुरुद्वारा साहब जाना बच्चों ने मंदिर जाना इवन मेरे पास एक बच्चा लास्ट से कश्मीर से भी आया है तो मॉस्क भी जाता है तो दिस इज काइंड ऑफ अ थिंग जहाँ हम ये नहीं कह सकते जी रिस्ट्रिक्टेड है रिस्ट्रिक्शन कुछ नहीं है वो तो चलो चाहिए ओपन है और नहीं। बहुत सारे बच्चे पेरेंट्स ट्रस्ट के साथ भेजते हैं हमने दो साल के लिए भेजना है बच्चे फॉरेन में क्या है संस्कारों की बहुत कमी। बहुत कमी। पेरेंट्स जॉब कर रहे हैं नाइन टू फाइव में तो वो कहीं कही ना कहीं कुछ पीछे रह जाता रह जाता है कुछ लगता है दो साल भेजते हैं बच्चा परिपक्व होके आएगा मेच्योर होके आएगा अपनी कंट्री संस्कारों से जुड़ के रहेगा खास करके पंजाबी भाई उनको लगता है पर आजकल तो ट्रेंड चल रहा है कि पंजाब से विदेश जाते हैं भी प्लस टू दी, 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 दी। तो आपके स्कूल में कोई ऐसी फैसिलिटीज है कि बच्चों को प्लस टू के बाद अगर कोई कनाडा या यूएसए या ऑस्ट्रेलिया कहीं पे भी मतलब स्टडी करना जाता है तो वहाँ की कोई यूनिवर्सिटी के साथ टाइप या कुछ ऐसा की बच्चों को उस हिसाब से पढ़ाई आगे दिक्कत ना आए ऐसा है हमारा स्कूल इस एरिया का ऐसा स्कूल है जहाँ पे हमारे पास दो तीन एजेंसीज है हमारे साथ जो काम करती है अप्लाई बोर्ड मेरे पास है मेरा बच्चा अगर कहीं भी पूरे पैन ग्लोबली जाना चाहता है उसको कहीं एजेंट के पास जाने की जरूरत नहीं स्कूल में ही थे वो यहीं से सीधा यूनिवर्सिटी के बारे में कॉल कर सकता है और सैमल टेनिज इसलिए बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हमारे साथ जुड़ी हुई है जो टाइम एंड अगेन आके बच्चों को बताती है कि ये कौन सी कोर्सेज कौन सी कंट्री प्रेफरेंसेस और क्या बजटिंग है तो एक वोकेशनल सेंटर ऑलरेडी स्कूल में चल रहा है चल रहा। मेरे अपने स्कूल के बच्चे तो उससे लाभ लेते ही है।, है क्योंकि वो बच्चे तो स्कूल के हैं है कुछ बच्चे जो कहीं से भी कोई बच्चा है वो भी आके हम उसको गाइड कर सकते हैं गाइड है। कर सकते। हमने लास्ट ईयर नियर अबाउट डेढ़ करोड़ के स्कॉलरशिप लेके हुई है अपने बच्चों को जो की सिडनी गया बच्चा मेलबोर्न जी और कैनेडा गया बच्चा तो ये स्कॉलरशिप का जो काम है हम बहुत तय दिल से कर रहे हैं ताकि जो बच्चा 95 प्लस है उसको स्कॉलरशिप का भी लाभ मिले क्योंकि यूनिवर्सिटीज फॉरम की हैं। देती है कहीं ना कहीं, कहीं उनको पता नहीं है पेरेंट्स को नहीं पता बिल्कुल वाले लोग बताते नहीं कि स्कॉलरशिप भी मिल सकता है नहीं तो सकता। हम क्या कर रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट स्कूल चार्ज इवन सिंगल पेनी हम बच्चे को भेजने से लेकर स्कॉलरशिप तक का पूरा कंप्लीट कम्प्लीट हैं ये तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि आजकल देखा जाता है कि कई बार ना बच्चे एजेंटों के चक्कर में अपने पैसे भी डुबो लेते हैं पता क्या है मैं नहीं कहते हैं पर बच्चों को सही गाइड गाएद सही गाइड नहीं करते सही यूनिवर्सिटी चुन के देना सारे हाँ देना, ये बात सही आती है की सारे घंटे गलत नहीं है हाँ। ऐसा कोर्स चुन के दे कि बच्चा चार साल पीआर हो सके वो गया बिल्कुल वो भेज देते हैं बस उनको अपनी कमीशन से बस, बस बस और वो बच्चा तीन साल बाद वहाँ भीड़ में खो जाता फिर फिर है तो ये और उसमें कई बार पीछे देखा भी गया कि कई बच्चे स्ट्रेस में चले गए उन्होंने कुछ गलत कदम भी उठाए उठाट कर रहे हैं बच्चे कोटा है क्या कुछ हो रहा है क्या हो रहा है पढ़ाई का मतलब है अच्छे इंसान बनना बिल्कुल अच्छे इंसान बन के देश को समाज को कुछ देना देना राइट इतना प्रेशर लेके अगर वो वही यूथ सुसाइड तो कमिट कर जाता है या कहीं ना कहीं पेरेंट्स अपना बच्चा लॉस कर देते हैं बिल्कुल तो ऐसी पढ़ाई मेरे को नहीं लगता वो कहीं मायने रखती नहीं नहीं रखती मायने जी जी तो एक मेरा आखिरी सवाल है आपसे कि जैसे एक मतलब स्कूल जितना आपका बना हुआ जितना है जितना एरिया है जब सारा कई बार क्या होता है कि कोई मेरे जैसा मिडिल मैन होता है तो उसका ना एक मन में क्वेश्चन होता है की यार मैं स्कूल में पढ़ाऊंगा अभी फीस से पता नहीं कितनी ज्यादा होगी ये बहुत ज्यादा फ्रेंडली खासतौर पे मिडिल क्लास लोगों में, में खासतौर पे होता है कि भाई मैं इतने बड़े स्कूल में पढ़ाऊंगा तो जी, आपकी फीस से मतलब कोई ज्यादा है या मतलब नॉर्मल है या मिडिल क्लास बंदा भी आ सकता है क्योंकि कई बार मिडिल क्लास बंदा इसी सोच वजह से अपने बच्चे को पढ़ाई नहीं देता हूँ देखो जो स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर है हमने क्या किया हमने ना जैसे बैलेंस किया होगा अपने सिस्टम को जिस सोफे पे हम ये बैठे हैं ना ये सोफा हमारा साल पुराना है हमने okay. तो हमने अपने सिस्टम्स को को इको इको फ्रेंडली फ्रेंडली रखा रखा कि इंफ्रास्ट्रक्चर बचाया बचाया उस पर हम खर्चा नहीं करते जी हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है क्लास का इंफ्रास्ट्रक्चर क्लास का स्पोर्ट्स का इंफ्रास्ट्रक्चर सोफे का काम है बैठता जिससे हम बीस साल से हम इसको यूज कर रहे हैं बिल्कुल तो ऐसे में जो फीसेज है वो बिल्कुल पॉकेट फ्रेंडली है ओके एक पेरेंट एक मिडिल क्लास पेरेंट भी सपना देख सकता है सपना देख सकता है और जो अगर आप वो आ रहा स्कूल में जब वो फैसिलिटीज फैसिलिटीज गिनता है है उसको हुँ, ये लगता है कि जी फीस आप कम ले कम ले ले रहे हो आपकी ज्यादा इस हिसाब से रखा हुआ है, तो है। सेविंग जहाँ करनी है सेविंग्स है तो खर्चा होना चाहिए जो बच्चों के बच्चों के फ्यूचर पे वहाँ एक्सपेंडिचर है हाँ। स्पोर्ट्स की अकेडमी रन हो रही है हम पंजाब की कुछ अकेडमी का हिस्सा है अभी हमारे बच्चे नेशनल तक खेल के आए हैं जहाँ खर्चा है वहाँ कर रहे हैं जहाँ सेविंग है वहाँ हम

सो so, वैसे था तो मेरा ये लास्ट क्वेश्चन बस तो स्पोर्ट्स की बात चली तो बच्चों के लिए स्पोर्ट्स का क्या क्या अरेंजमेंट आपने कौन कौन सी गेम चलती है क्योंकि मैं कई स्कूलों में गया हूँ और मैंने यहाँ पे एक एंट्री पे घोड़ा खड़ा देखा दी, तो मेरे दिमाग में वो अभी स्पोर्ट्स की बात क्या आ गया कि घोड़े का स्कूल में क्या काम है ये कोई वास्तु टेप है या गेम है वो भी ऐसा है हमारे स्कूल में अगर मैं कहूँ कोई ऐसी गेम नहीं है जो नहीं okay. हॉर्स राइडिंग से शुरू जिस घोड़े को आप देख के आए हैं वो स्कूल के का नाम है ओके okay. तो अभी कोविड में तीन थे कोविड में बीमार हो गया तो, तो वे फिर हमने सेल, सेल कर दिया तो, okay. तो अभी स्पोर्ट्स में हॉर्स राइडिंग लॉन okay. टेनिस देन, देन मलखम Valuable. शूटिंग शूटिंग फुटबॉल क्रिकेट बास्केटबॉल देन वी वी हैव हैव सो मेनी गेम्स अ कॉम्बिनेशन मेरे स्कूल के हर बच्चे के लिए कुछ ना कुछ खेलना जरूरी है जरूरी कुछ है। भी खेलो और उसमें अपनी रुचि रख रख के रुचि के और जो गेम्स हम करवा रहे हैं उनकी कोशिश है कि हम उसको स्टेट नेशनल तक भी लेके लेके जाए जैसे अभी मैंने बताया मेरे दो बच्चे नेशनल खेले हैं खेल लास्ट हैं कोविड से पहले हमारे चार बच्चे इंटरनेशनल ही गए थे दे टू जर्मनी टू प्ले फ्यू ऑफ द गेम्स तो कोशिश है हर बच्चा खेले आ, देश का नाम ऊंचा करे अपने पेरेंट्स का क्योंकि रीजन पता है कि जिस एरिया में हम है ना यहाँ पे बहुत सारे और भी उसके जैसे को प्रेशर है कहीं ना कहीं बच्चे गलत चीजों में चले जाते हैं क्योंकि जो बच्चा एक स्पोर्ट्स खेलता है वो कभी भी कोई गलत काम नहीं करेगा ये बात है है उसको उसको अपनी सेहत का सेहत अपने अपनी का का अपने बहुत, बहुत रखनी जो जो गेम पता है मेरे को फील्ड में रन करना है। मैं कहीं लेफ्ट राइट हो नहीं सकता सही बात है संदीपा सूद जी सैफरम पब्लिक प्रिंसिपल ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਕੂਲ ਦਾ ਕੀ ਸਿਸਟਮ ਆ ਔਰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਜਿਹੜਾ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਇੱਕ ਮਨ 'ਚ ਵਹਿਮ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਂਗਾ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੀ ਪੌਕਟ ਅਲਾਉਣਾ ਹੀ ਕਰੋਗੀ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਪੌਕਟ ਫ੍ਰੈਂਡਲੀ ਆ ਔਰ ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਹੌਰਸ ਰਾਈਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਅਜ ਤੱਕ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਕਿਸੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਫਟਾਫਟ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਵਧੀਆ ਭਵਿੱਖ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਸੈਫਰਨ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੋ ਤੇ ਆਪਣੇ ਉੱਥੇ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਕਰਵਾਓ ਇਹ ਮੇਰੀ ਨਿੱਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਮੈਂ ਮੈਡਮ ਦਾ ਸੁਣਿਆ ਉਹ ਤੋਂ ਮੇਰੀ ਨਿੱਜੀ رائے ਵੀ ਹੋਈ ਆ ਸੋ ਫਟਾਫਟ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪਹੁੰਚੋ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਪਵਨ ਨੂੰ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਨਮਾ